ये तुम्हारे 4 चैम्बर और ट्राइकस्पिड वाल्व हमने बताया था, और एक उधर की तरफ क्या होगा, बाइकस्पिड वाल्व, और ये दोनों तरफ क्या मिलेंगे, सेमी ल्यूनर वाल्व। दरवाजा बंद करने से, जैसे आंधी वगैरह आती है, देखो क्या होता है, वो जब जाके लड़ता है दरवाजा आएगी। तो कहने का मतलब क्या है, हमेशा वाल्व के क्लोज होने से, नहीं बंद होने से आवाज आएगी। अब दो साउंड तुम्हें पढ़नी है, एक तुम्हें पढ़नी है लब और दूसरी कौन सी पढ़नी है, डब। देखो ये जो ऊपर की दोनों वाल्व हैं, बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड, किससे जुड़ी हुई हैं, लब से, और ये सेमी ल्यूनर वाल्व किससे जुड़ी हुई हैं, डब से। ये बताओ ऊपर यानी पहले कौन सी वाल्व मिलेंगी, बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड, और बाद में कौन सी मिलेंगी, सेमी ल्यूनर वाल्व। यानी ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड अगर बंद होगी तो कौन सी आवाज आएगी, लब, और सेमी ल्यूनर वाल्व जब बंद होगी तो डब, है ना। और एक गाना तुम लोगों ने सुना होगा, पहला पहला प्यार है, कोई भी, है ना। तो कहने का मतलब क्या है, ये जो लब है समझ लो, वो पहले लोगे, मतलब जो ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड है वो क्या मिल रही है तुम्हें, पहले ऊपर, और नीचे क्या मिल रही है, सेमी ल्यूनर वाल्व, यानी साउंड उसमें क्या आएगी, डब। यानी पहले क्या होगा, लब बाद में डब, पहले लब बाद में डब।